हे एवरीवन, आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगी जिससे आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। उसके लिए आपको क्या करना है, लहसुन की 2 कली लेकर तवे पे उसको रोस्ट करें। तवे पे रोस्ट करना है बिना तेल का, बिना तेल बिना फ्राई, वो बिल्कुल रोस्ट आप करें। रोस्ट करने के बाद उसको कटोरी में 1 चम्मच हनी उसमें मिलाएं। हनी मिलाने के बाद उसे अच्छे से मैश कर लें। मैश करने के बाद आप उसे खाएं और ये खाते ही आपकी खांसी में सुधार आने शुरू हो जाएगी और ये खांसी आपकी 1 से 2 दिन में बिल्कुल जड़ से खत्म